أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، یہ سورہ فاتحہ کا درس ہے. جس چیز سے کسی بھی کام کا آغاز ہو، کسی بھی چیز کا افتتاح اور بگیننگ ہو، اس کو عربی میں فاتحہ کہتے ہیں. عربی کا یہ ورڈ ہے فاتحہ، یعنی سٹارٹ کرنے والا، اوپن کرنے والا. چونکہ قرآن کریم کی ابتدا بھی اس سورت سے ہوتی ہے، اس لیے اس سورت کا نام سورت الفاتحہ، یعنی شروع کرنے والی سورت. نازل ہونے کے اعتبار سے بھی، ویسے تو قرآن کریم میں سب سے پہلے نازل ہونے والی آیت ہے اقرا بسم ربک الذی خلق کی پانچ آیتیں ہیں. اس کے بعد مزمل اور مدثر سورتوں کی کچھ کچھ آیتیں نازل ہوئی، لیکن پوری سورت ایک ساتھ نازل ہوئی ہو سٹارٹ سے لے کر اینڈ تک، وہ سب سے پہلے سورہ فاتحہ نازل ہوئی ہے. اس کی سات آیتیں یہ سب سے پہلے نازل ہوئی، اسی اعتبار سے بھی اس کو سورۃ الفاتحہ کہتے ہیں. سورہ فاتحہ یہ ایسا سمجھو کہ پورے قرآن کریم کا خلاصہ اور مقدمہ ہے. پورے قرآن کریم میں جو ٹاپک بیان کیے گئے ہیں، جو عنوان بیان کیا گیا ہے، اس کا یہ مقدمہ اور فورورڈ، جیسے ہم کہتے ہیں، جس کو ہم فورورڈ کہتے ہیں. کوئی بھی بک ہوتی ہے، سٹارٹ ہوتی ہے بک کے شروع میں. ہم آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا گجراتی بک کے شروع میں ہوتا ہے لیکھک نہ بے بول، سٹارٹ ہونے سے پہلے، اور اس کے اندر لیکھک جو ہوتا ہے وہ اپنی اس کتاب کا خلاصہ بیان کرتا ہے کہ میں نے یہ کتاب اس لیے لکھی ہے اور اس کے اندر یہ یہ چیزیں بیان کی ہیں، جس کو عرب انگلش میں فورورڈز کہتے ہیں، کہ سٹارٹ کے الفاظ کچھ ایسے ہی. پورے قرآن کریم میں، پورا قرآن جو ہے، اس کے اندر جو کچھ بیان ہوا ہے اس کا خلاصہ اس سورت میں ہے، سورہ فاتحہ میں. اس سورت کے اندر خاص طور سے جو مضمون بیان ہوا ہے وہ توحید ہے، اللہ ایک ہے، اس کا مضمون بیان ہوا ہے. اور اسی کے ساتھ بندے کا اپنے رب کے ساتھ جو تعلق اور معاملہ ہے اس کو واضح کیا گیا ہے کہ بندہ عابد ہے اور رب معبود ہے، بندہ حاجت مند ہے اور اللہ حاجت روا اور حاجتوں کو پوری کرنے والا ہے، بندہ اپنی ساری چیزوں میں محتاج ہے اور اللہ جل شانہ اس کی ساری ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہے. یہاں تک کہ دنیا کی ہر، دنیا اور آخرت کی، صرف دنیا کی نہیں، دنیا اور آخرت کی ہر خیر اور ہر بلائی کے لیے بندے کی جتنی ضرورتیں ہیں وہ تمام ضرورتیں پوری کرنے والی ذات اللہ کی ہے. یہ اس صورت کے اندر سکھایا اور سمجھایا گیا ہے. یعنی ایک بندے کا اپنے رب کے ساتھ جو کنیکشن اور تعلق ہوتا ہے اس کو اس میں ذکر کیا گیا ہے. اسی وجہ سے اس کو پورے قرآن کا خلاصہ کہتے ہیں، کہ پورے دین اور پورے اسلام اور پورے قرآن کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ بندے اپنے رب کے ساتھ جڑ جائے اور ہدایت پر آ جائے. یہ پورے قرآن کا خلاصہ ہے، وہ اس صورت کے اندر بیان کیا گیا ہے. ویسے تو اس صورت کے اندر جب یہ پورے قرآن کا خلاصہ ہے تو جب اس کو کھولتے چلے جائیں گے تو بہت ساری چیزیں اس کے اندر ہیں. ایک ایک شبد اور ایک ایک صرف حرف کے اندر، ایک ایک حرف کے اندر بہت سارے معنی ہیں، لیکن وہ لمبی تفسیرات اور لمبی تفصیل اس کو سمجھنے کے لیے اس کے آگے کی چیزیں بھی ہمارے سامنے ہونی چاہیے،
डायरेक्ट हम समझ नहीं सकते, इसलिए सिर्फ वो चीज़ें जो हम लोगों को अपनी अमली ज़िंदगी में ज़रूरत होती है उन चीज़ों को इस सूरत में हम वाज़े करेंगे पैगाम के नाम से। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते थे कि अगर मैं सूरह फातिहा की तफसीर लिखाऊँ, सूरह फातिहा की तफसीर में लिखाना शुरू करूँ कि भाई चलो लिखो मैं सूरह फातिहा की तफसीर लिखवाता हूँ, तो वो इतनी ज़्यादा होगी कि वो जो लिखे हुए जो कागजात है और जो किताबें बनेगी उसको कई ऊँटों पर लाद कर ले जाना पड़ेगा, इतना ज़्यादा सूरह फातिहा के अंदर अल्लाह जल्ल शानुहु की तरफ से इलम छुपा हुआ है। कुरान तो समंदर है, उसका एक एक लफ्ज आप खोलते चले जाओ कयामत तक उसके अंदर से वो जवाहिर और वो हीरे और वो मानी निकलते चले जाएंगे, जहां जहां जैसी जैसी जरूरत पड़ती है कुरान की आयतें वो सारे मसाइल खोलती चली जाती हैं। तो हज़रत अली ने यह फरमाया। फिर एक दिन क्या हुआ, लंबी रात थी, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ईशा की नमाज के बाद बैठे मस्जिद में दरस कुरान के लिए, कहा कि चलो मैं सूरह फातिहा की तफसीर करता हूँ, और बैठे और अभी सूरह फातिहा के शुरू में जो बिस्मिल्लाह है, बिस्मिल्लाह की तफसीर में अभी सिर्फ बा की तफसीर चल रही थी, बा की तफसीर में फजर की अजान हुई, ईशा के बाद से फजर की अजान सिर्फ बा की तफसीर में, तो इतना ज्यादा गहरे मानी इस कलाम पाक के अंदर छुपे हुए हैं। खैर, इस सूरत की बड़ी अहमियत भी है, इसीलिए आप देखें कि हर नमाज के हर रकात में से पढ़ा जाता है। इस सूरत के एक से ज्यादा नाम है, सूरतुल फातिहा भी नाम है, उम्मुल किताब और उम्मुल कुरान भी इसका नाम है, सबए मसानी नाम है, बहुत सारे नाम हदीसों में इसके जिक्र किए गए हैं। इससे भी पता चलता है कि इसकी शान और अहमियत बहुत ज्यादा है, इसकी अहमियत बहुत ज्यादा है। इसको सूरह शिफा भी कहा गया है हदीसों में कि इसके पढ़ने से बंदे की बीमारियां वैसे ही ख़त्म हो जाती है। जो बंदा खुद पढ़ सकता है, खुद पढ़कर वो पढ़ लेगा तब भी उसका काम बन जाएगा, या पढ़कर पानी पर दम करके पानी पी लिया, या कोई बीमार है उस पर पढ़कर उसने खुद दम कर दिया, फूक लगा दी, इससे मसाइल हल हो जाते हैं। इसलिए कि हल करने वाला तो अल्लाह है, बीमारियों को दूर करने वाला, मसाइल को हल करने वाला अल्लाह है, और ये अल्लाह का कलाम है। अल्लाह के कलाम में वैसे भी कुरान में जिक्र किया गया है कि कुरान की आयतों में और कुरान के अंदर शिफा है, ये वैसे भी जिक्र किया गया है। तो इसलिए ऐसी छोटी मोटी परेशानियों में इधर उधर परेशान हुए बगैर और इधर उधर भटके बगैर ये सूरत है, ये हम अपने बच्चों को भी याद करा ले, अपने औरतों को भी याद करा ले, वैसे याद तो होती ही है, लेकिन इस बात की वो याद दहानी करा ले कि भाई अपनी छोटी मोटी परेशानियों में ये सूरत ही पढ़ लिया करो और एक दूसरे पर दम कर दिया करो, ताकि किसी और चीज़ में फंसने और फंसाने की ज़रूरत ना पड़े। इस सूरत में शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वैसे हर सूरत के शुरू में हम पढ़ते हैं, ये जो सूरतों के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है ये उस सूरत का हिस्सा नहीं है, ये तो सिर्फ दो सूरतों के दरमियान फासले के लिए, जैसे दो चैप्टर है, एक चैप्टर है दूसरा चैप्टर है, दोनों में फ़र्क कैसा पता चलेगा, ऊपर कोई नंबर ना दिया गया हो तो पता कैसे चलेगा, इसलिए बीच में बिस्मिल्लाह दाखिल करते हैं। और इसी से हमें ये सबक दिया जाता है कि अपने हर काम की शुरुआत बिस्मिल्लाह से होनी चाहिए, अपने हर काम की शुरुआत अल्लाह के नाम से और अल्लाह के नाम की मदद से होनी चाहिए, और यही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मुबारक अमल था कि आप हर हर चीज़ के शुरू में बिस्मिल्लाह होता था आपके। बल्कि आपने तो यह फरमाया कुल्लु अम्रिन दीबालिन लम युब्दा बिस्मिल्लाह फहुव अक्ता औ कमा क़ाल, कि कोई भी अहम काम अगर आपने बिस्मिल्लाह से शुरू नहीं किया तो वह अधूरा रह जाएगा, इतनी आपने अहमियत बयान की। तो अपने हर कामों के शुरू में बिस्मिल्लाह, उसमें इतना है कि जहां जहां पर्टिकुलर बिस्मिल्लाह के कोई खास अल्फाज हदीसों में आए हैं वहां तो वही बिस्मिल्लाह पढ़ना है, जैसे खाने के शुरू में बिस्मिल्लाह ही व आला बरकतिल्लाह, और हदीसों में व बरकतिल्लाह के अल्फाज भी है, तो बिस्मिल्लाह ही व बरकतिल्लाह ये अल्फाज खाने के शुरू में आए, तो खाने के शुरू में जो हम बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे इस अल्फाज से पढ़ेंगे। फिर कोई जानवर ज़बह कर रहा है तो उसके लिए बिस्मिल्लाह ही अल्लाहु अकबर के अल्फाज आए हैं, तो जानवर ज़बह करते वक्त हम ये अल्फाज पढ़ेंगे। और जहाँ कोई ख़ास अल्फाज नहीं आए, जैसे मुझे स्कूटर
शुरू करना है और उसमें बैठकर जाना है तो उसके लिए बिस्मिल्लाह का कोई खास लफ्ज नहीं आया, तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ये हर जगह चलेगा फिर। हाँ, फिर जो दुआएं और आई हुई है सवारी की वो सब भी साथ में है, लेकिन हर काम के शुरू में जो बिस्मिल्लाह पढ़ने को कहा जाता है तो उसमें जहां जहां खास लफ्ज हदीसों में आए हैं उसकी शान अलग ही होती है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने जो दुआएं और जो जिक्र और जो कलिमात सिखाए हैं मौके मौके के, उसकी शान ही अजीब है। उसके अंदर बहुत कुछ हमें सिखा दिया गया और बहुत कुछ दे दिया गया है। ये हर काम के शुरू की दुआ, ये जो दुआएं, इसलिए हम बच्चों को सिखलाते हैं मदरसों में कि बच्चे सीख ले, ताकि अपनी पूरी जिंदगी के अंदर हर मौके मौके की दुआओं को पढ़ते रहे और सुनते रहे और इससे फायदा उठाते रहे। तो ये बिस्मिल्लाह रहमान रहीम इस सूरत के शुरू में है, ये पैगाम देता है कि हमें अपनी हर चीज के शुरू में बिस्मिल्लाह रहमान रहीम लगाना चाहिए। इसका तर्जमा होता है कि शुरू उस अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अर रहमान और रहीम के दो लफ्ज जो इस बिस्मिल्लाह में भी हैं और आगे सूरह फातिहा की दूसरे नंबर की जो आयत है वो अर रहमान रहीम ही है। वैसे तो उर्दू के एतबार से तो हम उसका मतलब देखने जाएंगे तो रहमत वाला, मेहरबान, रहम करने वाला, यही मतलब होगा, लेकिन अरबी के एतबार से दोनों के मतलब में बहुत फर्क है। रहमान और रहीम के मतलब में बहुत फर्क है। रहमान के अंदर जिस रहमत का जिक्र है वो एक्सटेंसिव रहमत है, यानी वसी रहमत कह सकते हैं जिसको, कि वो रहमत जो हर एक के ऊपर हो, मुसलमान पर भी और गैर मुस्लिम पर भी, जानवर पर भी और चीजों पर भी, यहां तक कि हर हर चीज पर, चाहे अच्छी चीज है बुरी चीज है, अच्छा आदमी है बुरा आदमी है, चाहे वो इंसान है जिन्नात है शैतान है कोई भी, हर एक पर जो रहमत हो उस रहमत को कहते हैं रहमान, वसी रहमत। और दुनिया में अल्लाह की जो रहमत शामिल हाल है सारी दुनिया की चीजों पर और लोगों पर, वो रहमान वाली रहमत शामिल है, हर एक पर शामिल है। लेकिन रहीम के अंदर जिस रहमत का जिक्र है वो रहमत इंटेंसिव रहमत कह सकते हैं, मुकम्मल रहमत है, लेकिन वो खास रहमत है, वो हर एक पर नहीं है, चंद लोगों पर है और जिस पर है उस पर मुकम्मल तौर पर है, इसलिए वो रहमत आखिरत में होगी। यानी इसका मतलब ये है कि रहमान के अंदर जो रहमत है वो हर एक पर है लेकिन वो वसी है, मुकम्मल नहीं है। दुनिया में हम तमाम पर अल्लाह की रहमत शामिल हाल है लेकिन साथ साथ में तकलीफें भी लगी हुई हैं, गैर मुस्लिमों पर अल्लाह की रहमत शामिल हाल है इसीलिए वो जी रहे, खा पी रहे, उनको भी रोजी पहुंचाई जा रही है, उनके भी सारे काम काज चल रहे हैं। इससे बात पता चलती है कि दुनिया में हम किसी को देखकर, ये देखकर कि भाई ये खूब कमा रहा है और उसको खूब खुशियां मिल रही है और उसके सारे बिजनेस प्लान है वो सक्सेस जा रहे हैं और उसके यहाँ बीमारी भी नहीं आती है, वो जो प्लान बनाता है उसमें वो सक्सेस होता चला जाता है, इसको देखकर ये डिसाइड नहीं किया जा सकता कि इस बंदे से अल्लाह राजी है। और दूसरा बंदा ऐसा कि जो तकलीफों के अंदर है, बीमारियां उसके यहाँ आ रही है, परेशान है, इसको देखकर ये डिसाइड नहीं किया जा सकता इससे अल्लाह नाराज है। दुनिया की खुशहाली और दुनिया की तंगी ये अल्लाह के राजी होने, अल्लाह के नाराज होने का ये डिसीजन पॉइंट नहीं है कि इसके जरिए से हम डिसीजन ले सके कि इससे अल्लाह राजी है। इसलिए कि दुनिया में जो रहमत अल्लाह की किसी पर है, किसी पर कम है, किसी पर ज्यादा है, ये रहमान वाली रहमत है और रहमान वाली रहमत हर एक पर होती है। उन लोगों पर भी है जो अल्लाह को मानते भी नहीं है, जो अल्लाह का भी इनकार करते हैं, जो ये कहते हैं कि भाई ये किसी ने बनाया नहीं है, हम खुद आ गए हैं और खुद खा पी कर यहां से मर मरा के चले जाना है, उसके बाद कुछ भी नहीं है, उन लोगों पर भी तो रहमत है। अब इससे कैसे कहा जा सकता है कि इनसे अल्लाह राजी है? तो इसलिए दुनिया की खुशहाली और दुनिया की मालदारी और दुनिया की कामयाबी, इसको देखकर ये नहीं कहा जा सकता कि इससे अल्लाह राजी है। बहुत सारे लोग इसकी गलत फहमी में मुब्तला होते हैं कि भाई ये इस आदमी के तो सारे काम बन जाते हैं तो इससे अल्लाह राजी है, इसलिए वो जैसा कर रहा हम भी वैसे करते चले जाए। ये किसी के पीछे चलने के लिए, किसी को फॉलो करने के लिए ये कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है कि इसको देखकर हम किसी के पीछे चलते हो जाए, बल्कि दुनिया में किसी का फॉलो किया जाएगा तो उससे किया जाएगा कि इसकी जिंदगी में अल्लाह के अहकाम कितने हैं, इसकी जिंदगी में
اللہ کی نافرمانی ہے کہ نہیں ہے اس کو دیکھ کر ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ اس کے پیچھے چلا جائے. وہ آگے کی آیتوں میں, وہ انشاءاللہ آگے کی آیتوں میں ذکر کیا جائے گا. یہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر دو رحمتوں کی بات ہے. رحمان کی جو رحمت ہے وہ وسیع ہر ایک پر ہے, اور اس کا مظہر, اس رحمت کا مظہر دنیا ہے کہ دنیا میں اللہ کی رحمت ہر ایک کے اوپر ہے, لیکن وہ مکمل نہیں ہے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی آج خوشی میں ہے کل غمی میں آ جائے گا, آج بہت راحت میں ہے کل تکلیف میں بھی ہو سکتا ہے, آج تکلیف ہے کل خوب راحت مل جائے گی, تھوڑی دیر راحت تھوڑی دیر تکلیف, کبھی راحت کبھی غم. تو یہ اس رحمان والی رحمت کی بات ہے. لیکن رحیم کے اندر جو رحمت ہے وہ انٹینسو اور مکمل رحمت کا ذکر ہے. وہ رحمت جس پر ہوگی اس کے بعد تکلیف کیا, تکلیف کا شک شبہ بھی اس طرف نہیں آئے گا, اور وہ چیز ہوگی آخرت میں, اور وہ صرف ہوگی مومنین کے لیے, صرف ایمان والوں کے لیے. قرآن میں اس کا ذکر اور جگہ پر بھی ہے, من کان یرید حرث الآخرہ نزد لہ فی حرثہ, ومن کان یرید حرث الآخرہ ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتہ منہا وما لہ فی الآخرۃ من نصیب. کہ جو لوگ صرف دنیا چاہتے ہیں کہ ہمیں دنیا مل جائے, اور اسی دنیا کے لیے ایمان تک کو بھی گوارا نہیں کرتے, ایمان کو بھی چھوڑ دیتے ہیں, ان کو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں ہم تھوڑی سی دنیا دے دیں گے لیکن آخرت میں کچھ بھی نہیں ملے گا, آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہے. تو آخرت میں جس رحمت کا ذکر ہے وہ رحیم والی رحمت ہے, اور وہ صرف مومنین پر ہوگی, وہ مکمل رحمت ہے. جب وہ ہو جائے گی اس کے بعد کوئی تکلیف اور کوئی دکھ باقی نہیں رہے گا, ہمیشہ ہمیشہ کی وہ مکمل رحمت اللہ جل شانہ کی طرف سے ملے گی ایمان والوں کو. اب پہلی آیت ہے سورہ فاتحہ کی, الحمدللہ رب العالمین, کہ تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو تمام عالموں کا پالنہار ہے, تمام جہانوں کا پالنہار ہے. اس کے شروع میں آپ دیکھیں کہ الحمد, تمام تعریفیں جتنی بھی تعریف ہو سکتی ہے اس دنیا میں وہ تمام اللہ کے لیے ہیں. جو تعریف ہم کرتے ہیں اللہ کی وہ تو اللہ کے لیے ہے ہی, لیکن جتنی چیزیں دنیا میں کوئی بھی چیز ہمیں ایسی نظر آئی کہ جس کی تعریف کی جائے, جیسے ہم یہ دیکھا کہ مسجد کا کام بہت شاندار ہوا ہے, تعریف کی جانی چاہیے, تو وہ تعریف اصل میں اللہ کی ہی تعریف ہے. اس لیے کہ مخلوق کی جو تعریف ہو رہی ہے وہ اس کے بنانے والے کی تعریف ہوتی ہے. میرے پاس موبائل ہے, میں اس کی تعریف کر رہا ہوں کہ بھئی یہ موبائل بہت شاندار ہے, تو فوراً پوچھے گا بھئی کس کمپنی کا موبائل ہے, تو اس کی کمپنی کی تعریف کی جا رہی ہوتی ہے. ایسے ہی ساری چیزیں بنانے والا اللہ جل شانہ, ساری مخلوق اللہ کی. میں نے شاندار پہاڑ دیکھا, خوبصورت ندی دیکھی, اور یہ خوبصورت موسم دنیا میں پھیلا ہوا دیکھا, اور یہ بنی ہوئی چیزیں دیکھی. اس کو دیکھ کر جو تعریف کی جائے گی وہ حقیقت میں اللہ ہی کی تعریف ہے. تو اس لیے اس وقت یہ دھیان ہونا چاہیے کہ ہم چیز کی تعریف میں ایسے لگ گئے کہ اللہ کو بھول جائے اور چیز کے پیچھے لگ جائے, یہ نہیں ہو, بلکہ اس وقت اللہ کی تعریف کی جائے. تو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ ساری چیزوں میں اللہ کی تعریف ہو. آپ دیکھیں کہ دنیا کے ہر مذہب نے, ہر مذہب نے خدا کی تعریف کے طریقے بتلائے, ہر مذہب میں ہوتی ہے خدا کی تعریف. لیکن چونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نامی ہے احمد, آپ کا ایک نام احمد ہے, قرآن میں بھی اس نام کا ذکر ہے. احمد کا مطلب ہوتا ہے خوب تعریف کرنے والا, بہت زیادہ تعریف کرنے والا. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بھی اور آپ کے تمام امتیوں کی, یعنی تمام مسلمانوں کی زندگی کو اللہ کی تعریف کے ساتھ جوڑ دیا ہے. ہر چیز میں آپ نے تعریف کرنا سکھایا, پوری زندگی کھانا کھا کر فارغ ہوئے تعریف کرنا سکھایا, الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. آپ استنجا سے فارغ ہوئے تعریف کرنا سکھا, غفرانک الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی. ہر چیز میں ہماری زندگی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی تعریف کے ساتھ جوڑا ہے, اور یہ سکھایا ہے کہ ساری چیزوں میں اللہ کی تعریف کرتے چلے جاؤ, اللہ کی طرف سے جو نعمتیں ملی ہوئی وہ بڑھتی چلی جائے گی. لیکن اگر ہم اللہ کی اس تعریف کو چھوڑ دے کہ نا بھائی اس میں کیا اللہ کی تعریف, دھیان ہی نہیں ہے اس طرف, بس خوب ساری چیزوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں لیکن جو بنانے والا اللہ ہے اس کی تعریف نہیں کی جائے گی, تو پھر ہو سکتا ہے کہ اس ناقدری کی وجہ سے چیزیں کم ہو جائے, گھٹ جائے, ختم ہو جائے, چھین لی جائے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر چیز میں ہمیں اللہ کی تعریف کی طرف لگا, ہر چیز میں. اب دیکھیں, اور پھر صرف کھانے کے بعد کیا, اب دعائیں دیکھیں کہ کتنے حدیثوں کے اندر آئی ہوئی ہے. ایک دعا نہیں ہے الحمدللہ الذی اطعمنا, یہ تو ہے ہی ہے, اس کے علاوہ بہت ساری دعائیں حدیثوں میں آئی, اور ایسی دعا کہ اس کے ہمیں دنیا میں فائدے بھی بہت سارے ہیں, دنیا میں فائدے بھی.
एक दुआ है खाने के बाद की दुआ में, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी हुवा अतअमा वसक़ा वसव्वगहु वजअल लहु मखरजा। इस दुआ के जो अल्फाज हैं, इससे इस दुआ के अंदर ये सारी चीज़ें मांगी गई है कि तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने खिलाया, जिसने पिलाया, और वही अल्लाह पेट में खाने को हजम भी करवाएगा और वही अल्लाह पेट से वो खराब चीज़ें भी निकलवाएगा, सारी चीज़ें। इस दुआ के पढ़ने से बतलाया बुजुर्गों ने कि ये जो पेट की तकलीफ है खाने की वजह से वो नहीं होगी, खाना आसानी के साथ हजम भी हो जाएगा और जो उसमें से कचरा है उसका निज़ाम भी बन जाएगा। वरना बंदा अगर खाना खा रहा है और उसका हजम होने का सिस्टम फेल हो जाए, बहुत सारे बीमारियों का शिकार हो जाता है। ऐसे ही एक दुआ बतलाई तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत में है, जो हम कपड़े की दुआ पढ़ते हैं उसके शुरू में ये भी है इस रिवायत के अंदर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अतअमनी हाज़ा अत्तआम वरज़क़नीही मिन गैरि हौलिन मिन्नी वला कुव्वा। कपड़े पहनने की दुआ में भी यही चीज़ है, वो उसी हदीस में है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी कसानी हाज़ा वरज़क़नीही मिन गैरि हौलिन मिन्नी वला कुव्वा, कि तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने मुझे खाना खिलाया और मेरी कोई लायकात नहीं थी, मैं लायक नहीं था, फिर भी अल्लाह जल्ल शानुहु ने मुझे खाना खिलाया और रोजी पहुंचाई। इतने ऐसे अल्फाज उसने कह दिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गुफरत लहुमा तकद्दमा मिन दंबे, कि उसके पिछले सारे गुना माफ, पिछले सारे गुना माफ। इसलिए कि ये हर चीज में अल्लाह की तारीफ करना छोटी बात नहीं है, इसकी वजह से बंदा हर हर चीज में और हर हर मौके पर पूरे दिन अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाता है। और जो बंदा पूरे दिन अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए उससे कैसे गुनाह होंगे, जो गुनाह हो गए उस पर भी वो माफिया मांगेगा और आगे गुनाहों से बचने की पूरी कोशिश करेगा। इसलिए इस आयत करीमा का पैगाम यही है कि हम अपनी जिंदगी में हर हर चीज में अल्लाह की तारीफ और हर हर चीज में अल्लाह के नाम से शुरू करने को, बिस्मिल्लाह से जो बतलाया गया उन चीजों को दाखिल कर ले। आगे की आयत जो मालिक यौमिद्दीन है उसके अंदर भी बहुत सारे पैगाम दिए गए हैं, अल्लाह जल्ल शानुहु ने चाहा इंशाल्लाह उसको अगले दर्स में बयान किया जाएगा। अल्लाह जल्ल शानुहु हमें सही समझ और अमल की तौफीक नसीब फरमाए।